वेलकम टू माय चैनल। और आज का ब्लॉग बहुत ही बेहतर होने वाला है क्योंकि हम लोग फ्रेंड लोग जा रहे हैं नंदी हिल्स घूमने के लिए। इससे पहले भी मैं नंदी हिल्स का वीडियो बनाया हूँ, बट इस बार कुछ अलग ही ग्रुप है। आप आगे देखिए कैसा मज़ा आता है। देखिए ना अभिषेक पहाड़ देखे, बादल देखे ना, बादल देखे ना, बादल कभी भूलूंगा ना तुझे, चाहे तू मुझको देना भुला, सौदा इशारों का है। कैमरामैन फोकस करो। हेलो बाय बाय। हेलो हेलो हेलो। साइन आ गया, साइन। चल भैया बहुत ज्यादा। अरे सॉरी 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 सॉरी। अरे अभिषेक इतने पीछे देख ले यार। बाय। अरे देखिए ले रहे यार तनी फोटो हम लोग यार। किधर है? कोई बात ना, एडिटिंग कर देंगे। नहीं रुकेगा भैया जी। उनको दाए पोस्टर बंद कर दिया यार। नंदील कहाँ लिखा है? नहीं लिखा है। नंदील बंद कर दिया। अरे यहाँ अरे इधर आ जाए। गाय क्या बोलता है? फाइनली हम नंदी पहुंच गए। अनंत सामने। अरे हमको आगे डालने को अच्छी लगेगा। हम बोलेंगे वीडियो बनाइए। मम्मी फाइनली आपकी बहू मिल चुकी है। बाय भैया। नहीं कुछ बोलो अच्छा चीज। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग नहीं चलेगा गाइस। ये देखिए हम लोग के ये सबसे बड़े अरे ऐसे घुमा के बना ऊपर ये है। रुमाल है कि गौसिया है किसी के पास? है ना बारिश हो गया। इसे सीट गिरा है ना। ना अगला कोई सीट ना था गया। खाना बहुत खाएगा। गला बच जाएगा इतना चिल्ला। देखो मेरा आवाज बांस की आवाज निकलती सूर्य खोल रहे आप। खोल रहे आप भाग लग अरे हम लोग जिसका व्यू दिख रहा है भैया बहुत अच्छा बना है वीडियो। ठीक है। हाय गाइस, हम लोग का कुछ कुत्ता दोस्त लोग मिल गया यहाँ पे फाइनली।
यहाँ से ऊपर। हाँ सनराइज पॉइंट है, पॉइंट है यहाँ से भी दिख सकता है। मॉर्निंग इधर भी जा, अरे महेलू माथा इसको देखी नहीं है, यहाँ से आगे रे से फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं। इधर फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं। सब लोग कुछ ना कुछ कमेंट करते हुए जाइए। हेलो भैया गाइस, फाइनली हम लोग नंदी हिल पहुंच गए और बहुत ही मजा आ रहा है। बेस्ट ऑफ लक। हम लोग नंदी मिलेगा। चलिए ना, यही तो आ गए तो। हाँ ये नहीं है, आगे चाहिए, चलिए ना। अरे चलिए ना यहाँ पे आप। यही है। अच्छा आए हम लोग नंदी हिल पहुंच गए हैं फाइनली। लग रहा है ना ड्रिल मार रहे तो लगता है यही हो रहा है। बोतल चेक कर रहा था। यही है, यहाँ से बादल से ऊपर तक चल गया। कहाँ महाराज ऊपर आए हैं। कहाँ दिख रहा है सूरज बाबा? सूरज भगवान ऐसे अभी देख लेंगे। हमें तो लगे ये कुआसवा गाड़ी ना कुआसवा गाड़ी ना दिखा दे। यहाँ नहीं दिखता। चलो अभी घर है, हम एक से बढ़िया कुआसा दिखा दे। हाँ इधर एक टॉप है, वो उधर ग्रिल लगा के बनाया हुआ, वहाँ फोटो हो जाए तो वहाँ से लिए। वहाँ भी ऐसे ही दिखेगा अभी। इधर मेन इधर ही है। भास्कर भाई किधर है? आ गया। कुछ कमेंट कर दो भास्कर भाई। कमेंट नहीं, यस सी बोलनी बोल रहा है बोल। कौन बोला है? कौन बोला? लाओ फोन लाओ। और आगे जाना है। आगे कहाँ कुछ दिख ही नहीं रहा, नीचे गिर जाओगे। यार कुछ भी कहो, पहाड़ों में जाने की बात ही अलग होती है। तुम्हें प्यार जो दोस्त मेरे ट्रैवल नहीं करते ना, उनसे मुझे बात कहनी है कि ट्रैवल करना क्यों ज़रूरी है। जी जब हम ट्रैवल करते हैं ना, तभी हमें पता चलता है कि जो लाइफ की प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत छोटी हैं, टेम्परेरी हैं, आती जाती रहेंगी। बट जो हम ट्रैवल करके एक्सपीरियंसेस करेंगे, जो हम देखेंगे, सीखेंगे, मेमोरीज़ बनाएंगे, वो उम्र भर के लिए रहने वाला है। पागल पागल हैं थोड़े बादल, बादल हैं दोनों खुल के, पर से भी गया जरा पहले भी मैं तुमसे मिला। ये देख सकते हैं, ये भाई साहब लोग जो है इसी में मजा कर रहा है। देखिए, हाँ देखिए, ऐसे ऐसे लोग छुछुंदर लोग जो है रास्ते में मिलते रहते हैं। 2 3 आगे भैया। इतना फास्ट मत चलिए कि फोटो गायब हो जाए। जन्नत दिखाऊं? सच में जन्नत। क्यों तुमको पाके तुमसे जुदा, पाते ये कभी ना तू भूलना, कोई तेरे खातिर है जी रहा। पहले भी मैं तुमसे मिला हूँ, पहली दफा ही मिलके लगा, तुम
आपसे हो गया लगता है कि आप नाटक कर नाटक नहीं कर रहा। चलिए हम पैसा करके अभी 5 बजे के अभिषेक यार क्या नजारा है। सिर्फ भैया वहाँ जाके बैठ के देखेंगे। अरे अभिषेक इस साइड आना। अभिषेक इस साइड उस साइड में कैमरा घुमाइए ना आप। हाँ उस साइड अभिषेक तो इधर से घुमा ना यार, नीचे दिख रहे हैं यार। वही तो घुमा से हर जगह हम घुमा रहे हैं भाई। मैं कभी भूलूंगा ना तुझे, चाहे तू मुझको देना भुला, सौदा इशारों का है। लेकिन नहीं, नीचे पता है, नीचे साफ हो चुका है। नहीं, नीचे साफ हो चुका है, नीचे में क्लियर है। हम लोग यहाँ से किए हुआ है ना। कैसे बताई कितना प्यार करी ले, जान से भी ज्यादा हम तुम पे मरी ले, प्यार के